निक्की कितनी ज़्यादा पढ़ाई करती है, मुझे भी उसकी मदद करने के लिए थोड़ी पढ़ाई सीख लेनी चाहिए। चलो मैं कोशिश करता हूँ। अरे ये कितना ज़्यादा कठिन है, कैसे कर लेती है निक्की? मुझे दोबारा कोशिश करनी चाहिए। हाँ, इसमें थोड़ा आनंद आ रहा है, लेकिन फिर भी ये बहुत ज़्यादा कठिन है। मुझे निक्की के लिए सीखना होगा। कहीं मैंने ये मशीन ख़राब तो नहीं कर दी? कोई मुझे देख तो नहीं रहा? क्या करूँ मैं? लेकिन मैं निक्की के लिए पढ़ाई ज़रूर सीखूंगा। मेरी प्यारी निक्की।